फर्स्ट एक्सरसाइज है, हम लोग पहले स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करेंगे। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस के लिए हमें दीवार के सहारे बैठना है, हमें अपनी स्पाइन को स्ट्रेट रखना है और दोनों हाथों को पंजों की तरफ लेके जाना है, घुटनों को सीधा रखते हुए करें और अपने थाइज में और काफ में एक खिंचाव महसूस करना है। वापस आइए, रोक के रखिए, 1 2 3 4 5, इसको कम से कम 15 सेकेंड तक होल्ड करें और फिर ढीला छोड़ें। दूसरी एक्सरसाइज है हमारी, हम एक पाँव को मोड़ लेंगे, घुटनों को मोड़ा और हम अपने स्पाइन को स्ट्रेट रखेंगे और दोनों हाथों से पंजों को छूने की कोशिश करेंगे। चलिए, रोक के रखिए, घुटनों को सीधा रखिए, वापस कम से कम 15 सेकेंड के लिए होल्ड करेंगे और सारी एक्सरसाइजेस को 5-5 बार रिपीट करेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी हैमस्ट्रिंग की स्ट्रेचिंग। तो हैम्स की स्ट्रेचिंग करने के लिए हम एक टाइट सा दुपट्टा लेंगे, उसको पंजों के आसपास लपेटेंगे और उसको धीरे धीरे पूरा स्ट्रेट उठाने की कोशिश करेंगे। ऊपर उठाइए, 90 डिग्री एंगल बनाने की कोशिश करेंगे, रोक के रखिए, घुटनों को सीधा रखने की कोशिश करेंगे और 15 सेकेंड के बाद वापस लेकर आएंगे। वापस आइए। एक बार एक्सरसाइज है हमारी टीए की स्ट्रेचिंग। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक दुपट्टे को अपने पंजों के आसपास रोल करेंगे और इसको खींचेंगे। खींचिए, ऑल्टरनेटिवली 15 सेकेंड के लिए होल्ड करेंगे, फिर ढीला छोड़ देंगे, रिलैक्स। इसी का नेक्स्ट वर्जन है, हम दोनों पंजों में दुपट्टे को साइड में लपेटेंगे और पंजे को आगे की तरफ खींचेंगे। खींचिए, इस तरीके से दोनों ही थाइज में और काफ में एक खिंचाव महसूस होगा, उसको महसूस करें, 15 सेकेंड तक होल्ड करें और फिर ढीला छोड़ दें, रिलैक्स। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी स्टैंडिंग पोजीशन में हम काफ को अपने स्ट्रेच करेंगे। तो पैर बिल्कुल आगे और दूसरा पैर पीछे और इसको फिर आगे की तरफ अपना लीन करना है, पीछे वाले पैर को स्ट्रेट रखें, रोक के रखिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, वापस। एक्सरसाइज है हमारी क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेचिंग। इसके लिए हम स्टैंडिंग पोजीशन में खड़े होंगे, किसी चीज को होल्ड करेंगे और घुटनों को धीरे धीरे मोड़ने की कोशिश करेंगे और एक हाथ से पकड़ के रखेंगे। इसको हम 15 सेकेंड के लिए होल्ड करेंगे और फिर ढीला छोड़ेंगे। वापस आइए, नीचे रखिए पैर। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेचिंग इन प्रोन पोजीशन, मतलब उल्टा लेट के करेंगे। आराम से उल्टा लेट जाइए, हाथ पीछे रख लीजिए। हाँ, अब एक घुटने को मोड़ने की कोशिश करें और उसी हाथ से उसको पकड़ लीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, रिलैक्स। नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए एक तौलिए का रोल बनाना है, उसको हम घुटने के नीचे लगाएंगे, बिल्कुल घुटने के नीचे, और अब घुटने को प्रेस करेंगे। हम नीचे दबाइए घुटने को, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, रिलैक्स। नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए हम वैसा ही एक बॉल्स्टर या तौलिए का रोल बना सकते हैं और थोड़ा सा ऊंचा रखेंगे, उसको अपने नी के नीचे रखेंगे। अब धीरे धीरे इसको दबाने की कोशिश करेंगे ताकि हमारी एड़ी अपने आप ऊपर उठ जाए। ये हमारा टर्मिनल लेग एक्सटेंशन एक्सरसाइज है। ताकि अगली एक्सरसाइज है हमारी हैमस्ट्रिंग मसल्स की स्ट्रेंथनिंग। इसके लिए हमें ये एक वेट कफ यूज करना है। वेट की जगह पे आप आधे किलो की नमक की थैली या कोई भी वजनदार चीज इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपको एड़ी के ऊपर बांधना है। आप धीरे धीरे घुटने को मोड़ने की कोशिश करें, वजन के साथ लेके जाइए, वेरी गुड। यहाँ पे वेरी गुड, एक बार और करते हैं। इसको 10 तक रोकने की कोशिश करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, रिलैक्स। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी स्ट्रेट लेग रेज इन सुपाइन पोजीशन। इसके लिए हम एंकल में वेट कफ बांधेंगे 1/2 kg का और इसको धीरे धीरे लिफ्ट करने की कोशिश करेंगे। उठाइए, रोकिए यहाँ पे और नीचे आए थोड़ा सा, सिर्फ 30 to 45 डिग्री, और नीचे आइए, बस। पंजों को अपनी तरफ खींचिए। एक शिवरिंग महसूस होगी आपकी काफ में और पेटेला पे, जो कि नी कैप है, उस पर दबाव पड़ेगा। उसको रोक के रखिए और धीरे धीरे नीचे आइए, वापस 10 सेकेंड तक होल्ड करते हुए वापस। एक बार होता है, इसके हम साइड में दोनों हाथों से लेटरल एंड मीडियल साइड हमें इसको पकड़ना चाहिए और आगे पीछे जितना हम इसको घुमा सकें इसको घुमाते रहना चाहिए ताकि ये जाम ना हो, पेटला की मोबिलिटी बनी रहे।
अगर ये हमारा अच्छा हो जाता है तो इसके अलावा हम सुपीरियर और इंफीरियर पोल को पकड़कर इसको ऊपर और नीचे मूवमेंट कर सकते हैं। इस तरीके से हमारे पैटेला की मोबिलिटी को हम बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी काफ की स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज। इसके लिए हमें स्पाइन को अपना स्ट्रेट रखना है, चाहे तो हम किसी चीज़ के सहारे अपने आप को बैलेंस कर सकते हैं और पैर के पिछले हिस्से को नीचे की तरफ लीन करना है। पीछे जाइए, नीचे जाइए, फिर से ऊपर की तरफ, वेरी गुड, फिर से नीचे जाएं, नीचे जाइए। हमारी आज के लिए एक्सरसाइजेस थी जो कि हमारी कट की आवाज़ के लिए प्रिवेंटिव एक्सरसाइजेस हो सकती हैं।